हेलो दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके फ़ोन में कोई भी आवाज़ नहीं आ रही है, ना स्पीकर की आ रही है, ना आप किसी से बात कर पा रहे हो, ना रिंग की आ रही है, ना कोई गाने की आ रही है, कोई भी आवाज़ नहीं आ रही है, तो भाई कुछ हमारे फ़ोन में सेटिंग्स होती हैं जिनको आपको चेक कर लेना चाहिए। अगर वो सारी सेटिंग ठीक है तो कोई दिक्कत नहीं, फिर आप अपने फ़ोन को रिपेयर करा सकते हैं। पर रिपेयर कराने से पहले आपको सबसे पहले अपने फ़ोन की सेटिंग्स चेक कर लेनी चाहिए कि कहीं कभी हमारे फ़ोन की सेटिंग से ही ऑफ हो और फिर आप जाएंगे ठीक कराने तो आपसे कुछ पैसे ले लिए जाएंगे, तो बेकार में आपका होगा नुकसान। तो हम नहीं चाहते आपका नुकसान हो, इसलिए मैं बताता हूँ कुछ सेटिंग चेक करने के बाद ही आप फ़ोन रिपेयरिंग के पास जाएं। तो भाई सबसे पहले एक मेन सेटिंग मैं आपको बता देता हूँ। आपको सीधा अपनी सेटिंग्स के अंदर चले जाना है और उसके बाद आपको चले जाना है एडिशनल सेटिंग्स के अंदर, ये देखिए। और उसके बाद आपको जाना है बैकअप एंड रीसेट, ये देखो भाई, यहाँ पे क्लिक कर देना है आपको। उसके बाद आपको देखना होगा आपके फ़ोन में फ़ोन रीसेट का ऑप्शन लिखा होगा। पर आप अगर इतना आपके में फ़ोन में अलग अलग सिस्टम भी हो सकते हैं तो आप यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं फ़ोन रीसेट का ऑप्शन, ठीक है। अगर आपको नहीं पता लगता है तो आप फ़ोन रीसेट का ऑप्शन भी पकड़ वहाँ से कर सकते हैं, पता कर सकते हैं, बहुत ही आसान है। तो ये देखो एडिशनल सेटिंग में हम चलते हैं, क्योंकि मेरे फ़ोन में दिख रहा है मेरा ओप्पो का फ़ोन, अगर ओप्पो का होगा तो सेम ही आपका होने वाला है। बैकअप एंड रीसेट पे जाएंगे, उसके बाद रीसेट फ़ोन का ऑप्शन सबसे नीचे आ चुका है, यहाँ पे जाएंगे। उसके बाद हमें जो सेटिंग है रीसेट ऑल सेटिंग, मतलब हमें रीसेट ऑल सेटिंग्स रीसेट करनी है। इरेज ऑल डाटा फैक्टर रीसेट, ये हमें कोई नहीं छेड़ना, हमें खाली अपने फ़ोन की सेटिंग रीसेट करनी है। मतलब जैसा हमारा नया फ़ोन आता है उसी तरह हमारी फ़ोन रीसेट हो जाएगा। तो अगर कोई सेटिंग हमारे फ़ोन से हो गई है, हमसे दब गई है, तो भाई हमारी सारी वॉल्यूम हो चुकी है बंद, तो उसको यहाँ से दबा के करेंगे भाई रीसेट ऑल सेटिंग्स, रीसेट हो जाएंगी तो हमारा फ़ोन की वॉल्यूम सारी वापस आ जाएंगी। क्योंकि अगर हमसे कोई सेटिंग में मिस्टेक हो जाती है तो ये फ़ोन ऑटोमेटिक जो फैक्ट्री का रीसेट होता है वही सारी सेटिंग्स कर देता है जो नए फ़ोन में होती हैं, और मस्त फ़ोन हमारा चलने लगता है। इरेज ऑल डाटा भाई रेड कलर का है तो बिल्कुल नहीं करना है आपको, खाली जो हमारी सेटिंग्स हैं उन्हीं को रीसेट करना है, ठीक है। आपको यहाँ से चेक करने के बाद फिर वापस चला जाना है। उसके बाद आपको जाना है भाई, यहाँ पे होगा देखो साउंड्स एंड वाइब्रेशंस, ये देखो। इसके अंदर जाकर आपको सारी नोटिफिकेशन यहाँ से चेक है। जैसे तो मेरी नोटिफिकेशन की बंद है तो भाई मेरी नोटिफिकेशन की साउंड नहीं आएगी, या आपकी ये जितनी भी है मीडिया है, रिंगटोन है, देखो रिंगटोन भी मेरी बंद है, मीडिया की चालू अलार्म है। तो यहाँ से सारा चेक कर लेना है कि सारी आपकी पूरी होनी चाहिए, देखो पूरी आवाज़ आ जाएगी। भाई अगर यहाँ से सेटिंग ये ऑफ है तो भाई बिल्कुल भी नहीं आएगा, तो ये सेटिंग भी चेक कर लेनी है। अगर रीसेट करने के बाद और सेटिंग रीसेट करने के बाद और ये सारी सेटिंग करने के बाद अगर अब नहीं चलता है तो आप अपने फ़ोन को किसी रिपेयरिंग वाले को दिखा सकते हैं, ताकि पक्का हो जाएगा भाई आपके फ़ोन से कोई मिस्टेक नहीं थी। तो भाई वीडियो चलेगी तो लाइक कर दें, चैनल पर सब्सक्राइब कर, मिलते हैं आप चलो, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, नमस्ते।